अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी मैंने ये डाल दिया क्या लैम। आज बनेगा लैम। तो मैंने इसमें लैम और प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सब कुछ डाल के ना चढ़ा दिया चूल्हे पे। ये जितनी देर में ना ये गोश्त गलेगा, साथ ही ना ये दूसरी चीज़ें गल जाएंगी, तो बनाएंगे आज फिर कढ़ाई गोश्त। क्योंकि उस दिन बनाया था तो बच्चों को बहुत पसंद आया था, तो बच्चे ने बोला कि हमें दोबारा से फिर कढ़ाई गोश्त ही बनाए। मैं कहा चलो हमारे लिए आसानी हो जाएगी, तो कढ़ाई गोश्त बना लेते हैं, इसमें क्या है। तो जब तक ये गोश्त गलता है तो हम करते हैं दूसरे काम, तो फिर दोबारा हाजिर होते हैं आपके साथ। तुसी ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਲੋਵੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਆਏ ਜੇ। 1 मिनट। हेलो जी। अब ना ये मेरे ऊपर से मैं सारे इसके छिलके उतार लूँगी। छिलके मुंह में आए ना इसके, तो फिर मज़ेदार नहीं लगेगा। देखिए और है। अब जो हमारे अच्छे से सारा सब टमाटर के छिलके मैंने उतार लिए। ये छोटा सा निकाल, इसको भी निकाल लिया मैंने। छिलके हो गए ख़त्म, तो हमारा गोश्त तकरीबन जो है ना गलने वाला है। अब इसमें डाल देंगे जी नमक, मिर्च, स्पाइसेस वगैरह। अभी जाना है थोड़ी देर में शॉप पे, तो शॉप से लाने अभी ज़ीरा ख़त्म है मेरा, काफ़ी चीज़ें ख़त्म है, वो लेके आऊँगी। क्योंकि कल ना कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, तो फिर नहीं गई थी। कल से टीपी के पास गई, वहाँ से ना चेक करवा के वापस आ गई। आजकल ना कोई ब्लड प्रेशर हाई रहता है, इसका मसला बना हुआ है। थोड़ा सा धनिया ये डाल देंगे, बाकी का ऊपर से डालेंगे। इधर भी है। अब इसको करेंगे मिक्स। ये देखिए हमारी वो जो है ना गोश्त अच्छे से ना, अब थोड़ी सी ना करेंगे आग तेज़, पानी भी खुश्क हो जाएगा और हमारी नमक मिर्च अच्छे से हो जाएंगे मिक्स। तो फिर डालेंगे जी ऑयल, फिर रेडी करेंगे भुनाई। ठीक है, थोड़ी ये सारियाँ मिर्चा सारियाँ अपना ही टेस्ट बनेगा। जी जी, अब गोश्त की भुनाई शुरू है। ऑयल डाल दिता है, ये देखो माशाल्लाह, और धुआं धुआं होया है। अच्छी तरह जिन्हें भुनाई करांगे तो फिर लेना। देखिए थोड़ा सारा फर्क है, थोड़ा भुनने भुनने भी तो माशाल्लाह रेशे रेशे हो जाएगा। ये जी देखें हमारी हांडी माशाल्लाह तैयार है। और ऊपर सिर्फ कमी किस चीज़ की है, धनिया की। वो अभी जा रही हूँ शॉप पे, धनिया लेके आऊँगी, ऊपर डालना है।
और ये देखें मज़ेदार मटन लैम तैयार है। तो बस गर्मो गर्म तंदूर की रोटियां या नान, तो फिर मज़ा आ जाए। जज़ाकल्लाह खैर, ये थी आज की मेरी वीडियो। अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, और मेरे चैनल को पूरा वॉच किया करें, वीडियो को पूरा वॉच किया करें। तो जज़ाकल्लाह खैर, अपनी दुआ में याद रखें। नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ हाज़िर होंगे। तब तक अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।